आज हम लेकर आए हैं बेहतरीन चीज़। ये है कार एयर पंप, कार बाइक के लिए। और इसमें पावर बैंक भी आती है और ये सिर्फ और सिर्फ 2200 रुपये में होने वाला है। और अगर आपको ये प्रोडक्ट चाहिए तो आप हमें कमेंट कर देना, हम यहाँ से भेज देंगे, पर प्रीपेड ही ऑर्डर होंगे, सीओडी ऑर्डर हम लेते नहीं है। और काफ़ी बेहतरीन है, बहुत ही कम प्राइस है। इसमें कार बाइक और साथों साथ आप मोबाइल भी चार्ज कर सकते हैं। ओल्ड कंपनी का इसकी एमआरपी 4800 रुपये है और ये सिर्फ 2200 रुपये में आपको मिलने वाला है। ऑल इंडिया डिलीवर हो जाएगा।